जोहार दोस्तों, हम अपना खेत को जोताई कर रहे थे। देखिए उधर जोताई हो गया है और एक जोताई करते करते ट्रैक्टर फंस गया। देखिए दोनों चक्का उसका घुस गया एकदम अंदर। तो उनको टोचन करने के लिए दूसरा ट्रैक्टर आया हुआ है। दिखाता हूँ कैसे निकलेगा आप लोग को। रास्ते हाथ है अगर पूरा वीडियो करेंगे। बोला है कि यार उसमें फंसी जब देखिए गाड़ी उठ रहा है।